दोस्तों आपने बड़े बड़े प्लांटर यानी कि सीड ड्रिल बुआई मशीन तो देखे ही होंगे, लेकिन कभी छोटा प्लांटर देखा है? अभी मेरे हाथ में देख रहे हो, ये है छोटा प्लांटर। जैसे मैं इसे अनफोल्ड करता हूँ, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपको एक दाता मिलता है और यहाँ पे आपको इसको ऐसे लगाना पड़ता है। यहाँ पे आपको लॉक भी दी गया है जिससे आप इसको टाइट कर सकते हो। फिर क्या आपको अगर 2% हो गए तो आपको बहुत ही ज्यादा इजी रहेगा। यहाँ पे आपको ऐसे रखना है और ऊपर से आपको बीज डालना है, फिर ऐसे ऐसे आपको चलना है। तो 1-2 क्यारे बुआई करनी है तो ये बड़े काम की मशीन है। यह जुगाड़ आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताना।